जामुन का आश्चर्यजनक लाभ। जामुन भारत का एक मीठा फल है। गर्भावस्था के दौरान जामुन खाने के स्वास्थ्य लाभ। गर्भ के दौरान जामुन के प्रमुख स्वास्थ्य लाभ हड्डियों को मजबूत करता है। जामुन में उच्च मात्रा में कैल्शियम, विटामिन सी, लोहा और पोटेशियम शामिल हैं, जो आपकी हड्डियों को मजबूत करने और प्रतिरक्षा में सुधार करने में सहायता करते हैं, पाचन को बढ़ावा देता है। जामुन दस्त और पेट के अल्सर को ठीक करने के लिए एक पारंपरिक प्रभावी उपाय के रूप में लोकप्रिय है। तो जामुन खाने की उम्मीद करते हुए आपको इससे छुटकारा मिलेगा। पाचन विकार, अल्सर और कब्ज और चिकनी पाचन को प्रभावी ढंग से बढ़ावा देना। मधुमेह को नियंत्रित करता है। जामुन अपने कम ग्लाइकेमिक इंडेक्स के लिए लोकप्रिय है, जो अपेक्षा करते हुए रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने के लिए एक स्वस्थ भोजन बनाता है। जामुन सहायता के विरोधी मधुमेह के प्रभाव आप ब्लड ग्लूकोज के स्तर को 30% तक कम करते हैं और मधुमेह के माध्यमिक जटिलताओं के विकास के जोखिम को कम करते हैं, कैंसर को रोकता है। कई मेडिकल अध्ययनों से पता चलता है कि जामुन में रसायन विरोधी और रेडियोथेरेटिक गुण हैं, जो कि विकिरण से प्रेरित मुक्त होने में बाधा डालने में सहायता करते हैं। कट्टरपंथियों की घातक कैंसर का कारण इसलिए गर्भावस्था में ब्लेकलम की उचित मात्रा में खाने से आपको कैंसर के विकास के जोखिम से बचाया जा सकता है। अच्छा ओरल स्वास्थ्य। कई मौखिक स्वास्थ्य समस्याओं के उपचार में जामुन के जीवाणु रोधी गुण अत्यधिक प्रभावी हैं, इसलिए गर्भावस्था के दौरान कुछ जामुन फल खाने से आपको हानिकारक दांत समस्याओं से बचाया जाता है और आपके मौखिक स्वास्थ्य को काफी हद तक बढ़ावा देता है, अनीमिया को रोकता है। जामुन में उच्च मात्रा में लोहा और विटामिन सी होता है, जो गर्भावस्था के दौरान आपके हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाने में मदद करता है, इसलिए फलों की खपत अनीमिया और इसके हानिकारक प्रभावों जैसे थकान की रोकथाम के जोखिम को रोकता है। आपका दिल स्वस्थ रखता है। जामुन पोटेशियम में समृद्ध है। जैसे फल की 100 ग्राम की सेवा आपको 55 mg पोटेशियम प्रदान करता है, जामुन की पोटेशियम सामग्री आपके खून को नियंत्रित करती है, प्रभावी ढंग से दबाव और दिल के दौरे के खतरे को प्रभावी ढंग से रोकता है। यह गर्भावस्था के दौरान स्वस्थ दिल को बढ़ावा देने में मदद करता है। देखने के लिए धन्यवाद।